अमित शाह का एक बयान सामने आया है। अमित शाह कहते हैं कि अभी नया फैशन आया है, अम्बेडकर अम्बेडकर अम्बेडकर। उनको यही समझा नहीं है, ये फैशन नहीं है, पैशन है। ये हमारे अंतरात्मा की आवाज है। अम्बेडकर हमें इंसान करके जीने को जो मिला है ना, हम नरक में थे, हमें स्वर्ग तो मालूम ही नहीं कहाँ है, पर हम नरक में थे। उस नरक से बाहर अगर किसी ने निकाला तो डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने निकाला है। आप जिसको फैशन कहते हैं ना, उसको हम पैशन कहते हैं, दिल की आवाज। ये दिल की आवाज है, हमारे दिल की धड़कन है डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर। आप चाहे उसको कितना भी हमें भूलने लगा, हम नहीं भूलेंगे। हम अगर भूलेंगे तो भविष्य में लोग हमको गालियां देंगे कि तुम्हारे जैसे कृतज्ञ लोग इस दुनिया में फिर से कभी पैदा ना हो। सर, जिस तरह से देश के गृह मंत्री संविधान की रक्षा करने वाले इस तरह का बयान आता है, ये पावर की वजह से नहीं? ये पावर नहीं, उनको अम्बेडकर के प्रति इनको प्यार ही नहीं है कि ये मनुस्मृति के वारिसदार है ना, इनको मनुस्मृति लानी थी। और डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर नहीं रहते तो मनुस्मृति आ जाती। तो रोका किसने? डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर ने। तो इनके मन में गुस्सा है ही बाबा साहब के खिलाफ।